हेलो दोस्तों। तो आज मैं आ गया हूँ एक ऐसी जगह जहाँ से आप देख सकते हैं इतनी साफ़ और सुंदर पानी निकलती है। और यहाँ का दृश्य देखने में बहुत ही लाजवाब है। यहाँ से जो पानी निकलती है वो बहुत ही साफ़ और सुंदर है। मानो ऐसा कि नीचे पूरी की पूरी धरती दिखाई देती हो। और पानी और यहाँ के जो वातावरण है वो तो आप सोच भी नहीं सकते हैं कितनी खूबसूरत है। और यहाँ जो माहौल है वो नेक्स्ट लेवल